खंघा की दवाई की जगह कीटनाशक दवाई जी पी ली और एक लेडीज़ 32 साल की प्रियंका की जी डैथ हुई है। ये मामला जोड़ा है बैजनाथ के टिकरी ढूकी तिथों का है। एक्चुअल च क्या होया कि मतलब जी लेडीज़ है तिन्ने दवाई शायद रखी होगी, वो तिन्ने सोचे खंघा की दवा है, शायद तिन्ने खंघा की दवा पी ली, कड़वी लगी थी सो। फिर तिन्ने घरे वाले बोले यार दवा जी शायद कड़वी लगा थी, जी जो स्टेटमेंट सामने आई। हूँ क्या सच्चाई है क्या नहीं है तो ईश्वर जाने, लेकिन फिर शायद जालू जी शायद थोड़ा तिन्नी भी लिया कर, तिन्नी बोले हाँ रहा तक वाकई कड़वी। और थोड़ी देर बाद इन्हें दोनों की तबीयत जी से खराब हुई। फिर तिन्हें जो तुरंत जोड़ा हॉस्पिटल लेके गया, लेकिन रस्ते ही 32 साल की प्रियंका की जी डैथ हुई है। कहने जो घरे वाला की स्थिति जी इस वक्त मतलब खराब बनी हो। तो कारण क्यों है, हुण पुलिस जी अपने तरीके ने जाँच करा दी कि आखिर कारण क्यों है कि तिस विच जी एक कीटनाशक दवाई की आई और क्या कारण है, ये सारी चीज़ें जाँच जी हो रही। लेकिन बड़ा दुखद घटना जी बैजनाथ ते आई, जिस विच बेचारे यंग लेडी जी साडी डैथ हुई 32 साल की और घरे वाला भी जोड़ा है चिंताजनक स्थिति च बने। बढ़ क्या बड़े खास ओ भाई जी अपने खास अपने खास।